मुल्तान कादिरपुरा से खबर शामिल करते हैं। सच एक्सप्रेस न्यूज़ के सिटी रिपोर्टर अब्दुल गफूर साजिद की रिपोर्ट के मुताबिक हामिदपुर कंवरा मुल्तान इंडस्ट्रियल एस्टेट में गैस से भरा बाउजर धमाके से फट गया। 5 अफराद जाँ बहक, 31 जख्मी। मुल्तान की इंडस्ट्रियल एस्टेट में गैस से भरा बाउजर धमाके से फट गया। हादसे में 5 अफराद जाँ बहक और 31 जख्मी हो गए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक LPG बाउजर में धमाके से आग लग गई और बाउजर फटने से टुकड़े करीबी आबादी पर जा गिरे, जिसकी वजह से दर्जनों मकानों में आग लग गई और 100 के करीब जानवर झुलसने की वजह से दर्जनों जानवर हलाक हो गए, जबकि काफी सारे मकान मलबे का ढेर बन गए।